کائنات سے زیادہ زحمت فرمائے ہو اور پوری محنت انہوں نے اس سورے کے لیے ڈالی ہو اور ایسی جگہ جہاں پر لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے اسی بیت الحرام میں ان بتوں کو توڑ کر جس سورے کی کنار کے مولا کائنات دوش رسول پر سوار ہو کر مکہ کی دیوار چڑھ کر اس سورے کی تلاوت فرمائے ہیں اور اس سورے کی کنار کے بعد ہی تمام مشقات اور مصیبتیں مشکلات اور کربلا کے تمام کا تمام اسی سورے کی کتاب کے بعد آیا ہے. تو مولا کائنات کا نچوڑ اور مولا کائنات کا نام اس سورے میں نہ ہو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب ظاہر سی بات ہے توجیہ کی جاتی ہے کہ چونکہ سورہ براءت میں یا توبہ میں براءت من المشرکین سے استعمال کیا گیا ہے, یعنی یہاں پہ غضب خدا کا عنوان آیا ہے. اور جیسے کوئی جانور کو ذبح کرتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہہ سکتے, بلکہ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ اللہ اکبر. چونکہ آپ ظاہر سی بات کسی کو ذبح نہیں کر رہے, رحمان نہیں, یہ تو ہو نہیں سکتا. اسی طرح سورہ براءت میں چونکہ براءت من المشرکین یہاں پہ غضب و جلال خدا کا ذکر ہوا ہے, اب یہاں پہ رحمان اور رحمان کا ذکر نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے باوجود کوئی ایسا سورہ نہیں ہے جو بائے بسم اللہ کے تحت نقطہ سے آغاز نہ ہوا ہو, جس میں مولا کائنات کا ذکر نہ ہوا ہو. کئی سوچتا رہا سوچتا رہا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کئی سال سوچنے کے بعد میں اس نقطے کی طرف پہنچا کہ میں دل میں سورے کی تلاوت ہی کروں. جیسے ہی سورے کی تلاوت میں نے شروع کی, کاہے سے کس جملے سے استعمال شروع ہوتا ہے سورہ؟ بسم اللہ, وہاں پہ یہاں پہ براءت, وہی نقطے سے علامہ طباطبائی فرماتے ہیں خدا تعالیٰ اعلان کر رہا ہے کہ علی میں اپنی غضبیت کو اور جذبات کو نکال دیا ہوں لیکن تیرے جلال کو باقی رکھا ہوں تاکہ لوگ اس جلال سے خوف کھائیں اور میری رحمت سے نا امید اور نا امید نہ رہیں. پر محمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم چنانچہ پورے قرآن کا جو اس طرح سے بسم اللہ میں ہے اسی طرح مولا کائنات پورے لیٹر کا نچوڑ ان چار جملات میں فرماتے ہیں جو کہ چار ارکان ہیں کسی نظام کے, کسی خانوادے کے, کسی گھر کے, کسی سوسائٹی کے, کسی مسجد کے, کسی جگہ کے قیام ہونے کے لیے یہ چار اصول بیان ہیں. اب وہ چاہے مسجد ہو, چاہے کوئی سوسائٹی ہو, چاہے گھر ہو, چاہے ملک ہو, چاہے شہر, جو کچھ ہو آپ اپنے گھروں سے استعمال کریں. گھروں کی مثال ہے کہ اگر آپ کا گھر صحیح طریقے سے چل سکے یہ چار اصول پائے جاتے ہیں چار مولا کائنات کی حدیث کے مطابق. اب مولا کائنات فرماتے ہیں کیا اصول ہیں؟ سب سے پہلا اصل یہ ہے کہ خراج, خراج کہتے ہیں ایسٹ, پیسہ یا فائنینشیل مینجمنٹ. اگر کسی سوسائٹی میں, کسی گھر میں فائنینشیل مینجمنٹ نہ ہو, اکنامک صحیح نہ ہو, پیسہ کہاں سے آ رہا ہے, کیسے خرچ ہو رہا ہے, اگر نام سوا خال ہو جائے گا کوشش کر رہے ہیں کہ اگر کچھ نہ ہو تو کافی مشکل ہو جائے گی کہ کیسے ہونا چاہیے. یہ سب سے بڑا رکن ہے. مولا کائنات فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں اگر کوئی قیام ہو سکتا ہے, اگر کوئی باقی رہ سکتا ہے, تو سب سے پہلا اصل یہ ہے کہ یہاں پہ اکنامک اس کے مضبوط ہوں. اگر اکنامک مضبوط نہ ہو تو مولا کائنات رسول اللہ یہی سبق فرماتے ہیں کہ جس گھر سے یا جس درد سے فخر یا فقر داخل ہوتا ہے, فقیر فقر پاورٹی داخل ہوتا ہے, دوسرے در سے کہاں کیا نکل جاتا ہے, وہاں سے ایمان نکل جاتا ہے. ایک در سے فقر داخل ہوتا ہے, دوسرے در سے ایمان نکل جاتا ہے. ہزار سے کافی کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پہ آپ داستانیں سن چکے ہیں, میں اس کی طرف گہرائی تک نہیں جا رہا ہوں, میں صرف اشارہ کی عرض کر رہا ہوں کہ نہیں, جس کسی سوسائٹی معاشرے یا فرد کو بھی اگر اپنی حیات آگے بڑھانی ہے تو سب سے پہلا اصل یہ ہے کہ وہ اکانومیکل مضبوط ہو, فائنانشلی مضبوط ہو.
वो जो इक्तिसाद उसका इतना मजबूत हो, मनुष्य जिसकी मजबूत हो कि उस पर कोई आग ना पड़े। बोला कहते फरमाते हैं ऐ मालिक जिस जगह तुम जा रहे हो वहां पे सबसे पहला तुम्हारा उसूल ये है कि उस जगह के उस मुल्क के उस सोसाइटी के इक्तिसाद को मजबूत करो। अगर मजबूत नहीं कर सकते तो कामयाबी नहीं हो सकती। अब चाहे जितना भी अल्लाह पर है नमाज पढ़ाए शबाह कदर हो मजलिस से हो रोए रोने की अंदर होता है लेकिन जैसे घर पहुंचे से बात वहां पे फटर आसमान तक जाते वो तो कोई जवाब ही हो सकता ना। तो इसीलिए मौला कह रहा फरमाते सबसे पहला असल ये है कि खिराज यानी तुम अपने माशरे की इक्तिसादी हालत को मजबूत बनाओ। उस वक्त तक मजबूत नहीं हो सकती जब तक कि तुम्हारी हुकूमत मजबूत नहीं हो सकती। अब जब तुम्हारी भी हुकूमत मजबूत नहीं हो सकती तो तुम कुछ नहीं कर सकते। पहला असर। और दूसरा असर यह है इमारत बिना बेहा सिर्फ और सिर्फ ये नहीं कि पैसा आ जाए अरबों की तरह कोई ख्याल नहीं है और पैसा ही पैसा साजी होना लेकिन आइंदा फ्यूचर इमारत कहते हैं सोसाइटी को इल्मो टेक्नोलॉजी और हर एतबार से आगे बढ़ना है उस पैसे को सही से यूटिलाइज करना है। माशाल्लाह हमारे सभा में बहुत अच्छा सिलसिला यह है कि इमारत बहुत अच्छी बन रही है हर चीज हो रहा है लेकिन पहला असल अभी उस पर काम करना है। दूसरे असल में माशाल्लाह इसमें आपको जमानत दे रहा हूँ आपको एक गारंटी दे रहा हूँ कि दूसरे असल में हम कामयाब हैं पहले इसमें इंशाल्लाह आपकी मदद से वो भी हो जाएगा कोई मुश्किल नहीं। पहला तो दूसरा क्या है किसी सोसाइटी को मजबूत करना है तो इतना टेक्नोलॉजी में तरक्की में आप कामयाबी में आइंदा के लिए 100 साल के लिए 200 साल के लिए 500 साल के लिए आपके पास एक प्रोग्राम होना चाहिए। अब उसके बाद बड़ा कहना इसकी तशरीह में फरमाते हैं इंशाल्लाह अगर मौका मिले तो अर्ज करूंगा कि मालिक तुम्हें 3 किस्म के प्रोजेक्ट करने चाहिए। एक वो प्रोजेक्ट जो बिल्कुल इमीडिएट जरूरत है बहुत से फकीर होंगे बहुत से मोहताज होंगे बहुत से जरूरत होंगे अब उनके लिए कुछ करना है। दूसरा वो होगा कि शॉर्ट टर्म का होगा शादी देगा 5 साल 2 साल 3 साल का। तीसरा होगा लॉन्ग टर्म का ऐसा तुम करो कि तुम्हारी आने वाली नस्लें तुम्हें याद करके खुशहाल रहे क्योंकि मेरे दादा ने मेरे परदादा ने ऐसा निजाम कायम किया था पूरे घर का कि हमारा घर मजबूत है हमारी जाने कुर्बान जाए उस अली पर 1400 साल पहले मालिक को खत लिख रहा है ऐसी जगह भेज रहा है जहां पे अक्सर मुसलमान नहीं है लेकिन इसके बावजूद जो मंशूर दे रहा है उसमें ये लिहाज किया जा रहा है कि ऐ मालिक तुम याद रखो कि पहला असल ये है कि इकॉनमी वहां की मजबूत हो। दूसरा असल ये है कि इमारत मिला देगा उस मुल्क को ऐसा तामीर करो ऐसा बनाओ कि उस मुल्क में हमेशा के लिए एहतियात कम हो जाए ऐसा तरक्की पसेर मुल्क हो कि हर आन तरक्की होती रहे तरक्की में कोई रुकावट ना हो। ये दूसरा असूल व जिहाद अदुवहा सिर्फ यही दो चीजें नहीं तीसरी चीज ये है कि अमनियत कायम करो। देखो जिस सोसाइटी में भी जिस घर में भी हो दो किस्म के दुश्मन पाए जाते हैं एक अंदरूनी दुश्मन होते हैं एक बैरूनी दुश्मन होते हैं। इन दोनों दुश्मनों का डट के मुकाबला करो क्यों उसने की अक्सरियत जो तुम्हारी सोसाइटी में लोग पाए जाते हैं वो दुश्मन नहीं है वो बेचारे कारण है लोग नौकर हैं या लेबर हैं या कोई टेक्नीशियंस हैं या कुछ है ये तो अपनी जिंदगी चाहते हैं लेकिन जो प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले हैं जो मसाइल बनाने वाले जो फितना फैलाने वाले हैं दो किस्म के होंगे एक वो माइनॉरिटी होंगी जो अंदरूनी इख्तलाफात फैलाएंगे जो कि अपना मफाद हासिल करने के लिए दूसरा बैरूनी तुम दोनों दुश्मनों का डट के मुकाबला करो ऐसा मुकाबला कर कि पूरे सोसाइटी में अमनियत का एहसास हो कोई ये एहसास ना करे कि मैं जिस सोसाइटी में रहता हूं वहां पे अमनियत नहीं है। ऐ मालिक कहीं ऐसा ना हो फला तकिब को कहीं ऐसा ना हो कि किसी की आवाज निकले कि मैं जिस मुल्क में जिस घर में जिस सोसाइटी में रह रहा हूं वहां पे मुझे अमनियत नहीं है सुकून नहीं है। मुल्क की बात तो छोड़े हम अपने घर की बात देखे अगर घर में बीवी लिया के पहुंचते ही अमनियत सुकून करे
मियां के पहुंचते ही बीवी सुकून करे या वाइस वर्सा या बच्चे सुकून करे तो वो घर कामयाब है। अगर नहीं, घर में जैसे चार लोग जमा होते हैं वहां पे सुकून ना हो, वहां पे परेशानी परेशानी हो, आरजू करे कि काश मैं घर में ना आती या ना आता या चले जाते वहीं रहते बेहतर, अगर ये एहसास हो तो वो घर का शिराजा निखर जाएगा। बड़ी मुश्किल से खींच तान के चंद दिनों के लिए आप उस शिराजे को बचा सकते हैं या बाहर बता सकते हैं कि हम बिल्कुल मजबूत हैं, लेकिन एक ना एक दिन उस घर के शिराजे के निखरने की आवाज जब निकलेगी कोई बचा नहीं सकता। मौलाना फरमाते हैं कि पीस अमनियत अगर किसी सोसाइटी जामे घर में या किसी शहर में ना हो तो शहर रहने के काबिल नहीं रहेगा। मालिक चाहे तुम जितना भी पैसे के एतबार से लोगों को मजबूत कर दो, चाहे जितनी भी तरक्की हो जाए, लेकिन अमनियत वो सोसाइटी में ना हो तो नहीं हो सकता। अब हम ये मौलाना फरमाते हैं कि चार रास्ते हैं कि जुडिशरी सिस्टम उसमें मजबूत होना चाहिए, कवानीन भी अच्छे होना चाहिए, उसकी भी निशाना उसकी बहुत तोजी आखिर ये तीसरा उसूल है। और चौथा उसूल क्या है? मौलाना फरमाते हैं चौथा असल है वो इससे पहले बोला करना तीन चीजों के लिए अमर फरमाते हैं। ए मालिक, तुम्हें इकोनॉमी को मजबूत करनी चाहिए, दूसरा टेक्नोलॉजी और तरक्की लानी चाहिए, तीसरा अमीर बरकरार होनी चाहिए, लेकिन चौथे के सिलसिले में हुक्म नहीं करते। फरमाते हैं वैसे सलाह आता है, इससे सलाह सलाह से सलाह कहते हैं लोगों की सलाह। अगर मौलाना ये फरमाते कि लोगों की सलाह तुम कायम करो तो ये हुक्म हो जाता, लेकिन सलाह नहीं किसी से सलाह, लोगों की फलाह फलाह पर होगी और लोगों की सलाह के असबाब फलाह होंगे। अब ये सिलसिला क्या है? ये सिलसिला रूहानी तरक्की है, रूहानी तरक्की। दीन के लिए कोई जबर नहीं हो सकता। अब ये जबर से हो सकती है, जब से हो सकती है तरक्की, जब से हो सकती है इकोनॉमिक पनिशमेंट के जरिए हो सकते हैं या दूसरे हालात के जरिए हो सकते हैं, लेकिन लोगों के दीन, लोगों के अकायद, लोगों का जो ईमान है, लोगों की आयता की जो विशेष है वो बचा हो नहीं सकती। चुनाचे मलाका का समझ है वो इस सलाह आहलेगा, वहां के लोगों की सलाह हो बरबूदी के लिए तुम पूरा एक सिस्टम कायम करो, जमीना फराहम करो ताकि लोग जैसे ही दाखिल हो खुद फर्क महसूस करें कि ये मालिक की जगह है और ये पराये का मुल्क है और इसमें फर्क पाया जाता है। ये घर अहले बैत का घर है, ये दूसरों का घर है, इन दो घरों में खुद जैसे ही फर्क महसूस होगा तो खुद लोग जूर कर जो आएंगे, ये मस्जिद अहले बैत की मस्जिद है, ये इमाम बारगाह अहले बैत का इमाम बारगाह है। अब यहाँ पे हालात ऐसे हो, जमीना इस तरह से बनाया जाए जिसके जरिए लोग यहाँ पर आए और बड़े ही पीस और सुकून से अल्लाह की इबादत कर सके और ज़ैनुल आबिदीन की इबादत का सरीका इंसान अपने मस्जिदों में अगर बरकरार कर सके तो हम कह सकते हैं कि ये जगह अहले बैत की जगह है। और उसके जबर जोर की जरूरत नहीं है, लोग खुद ब खुद आएंगे और आकर आपसे लेकर जाए। इसका टॉपिक ऐसा है कि मैं बगैर हदीस के मैं गुजर नहीं सकता। यहाँ पर रसूलुल्लाह से पूछा गया, एक शख्स आता है अर्ज करता या रसूलुल्लाह आप फरमाते ला इस्लाहु